दोस्तों, यदि आपको अचानक से बहुत ज़्यादा बेचैनी होने लगती है, बहुत ज़्यादा गैस बनने लगती है, आपको अचानक से सीने में दर्द होने लगता है, अचानक से आपको सर्दी, खाँसी हो जाती है, दोस्तों यदि आपको अचानक से बुखार आ जाता है, तो आप ऐसी कंडीशन में यदि कोई भी चीज़ आपको एकदम सडनली होती है, तत्काल होती है, तो हमारी होम्योपैथी में एक बहुत ही शानदार होम्योपैथिक मेडिसिन है न एकोनाइट नेपोलिस। दोस्तों एकोनाइट तत्काल से तुरंत होने वाली चीज़ों में बहुत अच्छा रिज़ल्ट देती है, जो सडन होती हैं ऐसी चीज़ों में एकोनाइट के बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखे गए हैं। यदि आपको ऐसी कोई समस्या होती है, तो आप एकोनाइट मेडिसिन उपयोग कर सकते हैं। इसको आप 30 पोटेंसी में दिन में 2 बार 2-2 बूँद लीजिए, आपको होने वाली समस्या में बहुत आराम मिलेगा।